एक, यदि गले के पीछे टॉन्सिल बड़े हैं या संक्रमण के कारण सूज गए हैं तो वे वायुमार्ग को अवरुद्ध कर सकते हैं और खर्राटों का कारण बन सकते हैं। 2, अधिक वजन वाले बच्चों में वायुमार्ग के संकीर्ण होने और नींद संबंधी विकारों के बढ़ते जोखिम के कारण खर्राटे आने का खतरा अधिक होता है। 3, ठंड और एलर्जी का प्रकोप वायु प्रवाह को अवरुद्ध कर सकता है और टॉन्सिल और एडेनोइड्स को भड़का सकता है, जिससे सांस लेने में कठिनाई होती है और खर्राटों का खतरा बढ़ जाता है। 4, सेकेंड हैंड धुएं के संपर्क में आने से सांस लेने पर असर पड़ सकता है और बच्चों में खर्राटे आने का खतरा बढ़ सकता है। 5, बच्चों में खर्राटे स्तनपान की कम अवधि के कारण हो सकते हैं, क्योंकि स्तनपान ऊपरी वायुमार्ग को इस तरह विकसित करने में मदद करता है जिससे खर्राटों की संभावना कम हो जाती है।